Yes, okay. okay. yes. okay. uh, माननीय सदस्य जी गुरजीत सिंह ओजला जी थैंक यू चेयरमैन सर आपने फनाज बिल पे बोलने का मौका दिया इनकम टैक्स जो के करीब आठ करोड़ लोग देते हैं सभी सांसद लोग बता रहे थे लेकिन इसके साथ जीएसटी भी आता है जो हम सब लोग देते हैं और फ्यूल के ऊपर अलग से टैक्स है जो हर गरीब लोग देते हैं लेकिन जो इसका हिस्सा है वो मीडियम वर्ग तक और गरीब वर्ग तक नहीं पहुंचता सब ये कहते है ट्रिलियन बनाने रहे हैं मैं कहता हूं जब जा रहे हैं। मैं कहता हूं जब में 2024 पॉइंट पर चार परसेंट से आगे नहीं बढ़ रही और डॉक्टर मनमोहन सिंह स्वर्गीय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी जिसको ये सब लोग भूल जाते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की वजह से आज पूरा देश उनकी इकोनॉमिक सुधार की वजह से जहां खड़ा है उनका जो नीम है वो डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने इस देश में रखी और डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को अपना देश ही नहीं जो डेवलप्ड कंट्री है वो भी उनको मानते हैं अक्रॉस द पार्टी लाइन किसी से बात करो अक्रॉस द रिलीजन और अक्रॉस द कास्ट एवरीबॉडी बॉडी लेकिन सर मुझे दुख है एक बात माननीय वाजपेयी जी जब देहात हुआ तो हमें अच्छा लगा कि बड़े तरीके के साथ उनको इन्हें इन्होंने अंतम विदाई की थी लेकिन डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के समय आपको क्या हो गया था उस समय याद नहीं आया डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को उस जगह राजघाट पे आपने जगह क्यों नहीं दी क्यों नहीं जिस बंदे ने इस देश को आर्थिकता की नहीं रखी हो क्यों ना मिले जगह में क्यों ना मिले प्लीज कम बिल ये बिल पे ये बिल सर सर no, ये ये पे पे दे दे उनकी वजह से दो हजार पांच से सोलह तक गरीबों का जो आमदन था एक सौ तिरासी परसेंट बढ़ा डॉक्टर मनमोहन सिंह जी से डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे जब बीट का एमएसपी था दस साल में एक परसेंट बढ़ा था और आपकी गवर्नमेंट में फोर्टी सेवन परसेंट डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे जब राइस का एमएसपी एक परसेंट बढ़ा था और आपकी गवर्नमेंट में पचास परसेंट दस साल में एक लाख कारखाना डॉक्टर मनमोहन जी के समय लगा था आपके समय सिर्फ चौबीस हजार तो मैं ये कहना चाहता हूं ये जो सरकार है अभी सांसद सा लोग कह रहे थे कि हम एमएसएमई में बहुत बढ़ावा हुआ है लेकिन जनाब 50 करोड़ की सेल करने से लेस देन 50 करोड़ 45 दिन का प्रावधान दिया है बिजनेसमैन को लेकिन जब 50 करोड़ के ऊपर सेल करो तो जब मर्जी पेमेंट करो जब मर्जी ना करो कोई पूछता नहीं है वो गरीब लोग हैं जिनको आपको मदद करनी चाहिए लेकिन आप मदद किसकी कर रहे हैं ओनली टू हंड्रेड बिलीनियर्स जो देश में बने हैं जिनके पास इकतालीस परसेंट वेल्थ है उनकी मदद होने जा रही है जिनके पास गरीब है गरीब का रोजगार है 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 उसकी लाख लाख जॉब जॉब पिछले समय में गई तो हमें जरूरत टैक्स वो भी देते हैं क्योंकि जब मोमबत्ती खरीदो डब्बी खरीदो जीएसटी तो देना ही पड़ता है चाहे इनकम टैक्स भी स्लैब में आए या ना आए लेकिन टैक्स तो सब लोग दे रहे हैं तो मेरा आपसे दुर्खास्त है जो जीएसटी है इसका ट्रिब्यूनल आठ साल में अभी तक सेटअप सेटअप नहीं हुआ जिसका होना चाहिए इनकम टैक्स टेरिज्म बड़ा है असेसमेंट की वजह से दस लाख जो इनकम टैक्स के केस है वो अभी पेंडिंग है उसको सुधार करने की बहुत बड़ी जरूरत है वन थर्ड पॉपुलेशन लेस देन वन हंड्रेड पर रुपीज पर डे उनकी इनकम है इनके ऊपर फोकस करने की हमें जरूरत है इनकम टैक्स तो सब दे रहे हैं टैक्स भी कलेक्ट हो रहा है लेकिन जो स्कीम है ठीक है एक बात की आप तो मोहर लगाते हैं आप सर के हंगर इंडेक्स में हम 105 नंबर में है एक में से। तो जो 80 करोड़ भारतीयों को आप फ्री राशन दे रहे हैं ये इस बात के ऊपर मोहर है एक तरफ तो आप कह रहे हैं हम बहुत अमीर हो रहे हैं एक तरफ हमें फूड भी देना पड़ रहा है ये दोरा मापदंड है सर So, देश को आगे बढ़ाने के लिए युवा का बहुत बड़, बहुत बड़ा रोल है साहब जब पिछले 10 साल में करीब 22 करोड़ युवाओं ने सरकारी नौकरी अप्लाई की सेंटर को जॉब लेकिन 7.2 लाख 10 साल में जॉब्स मिली है जो मोदी जी कहते थे दो करोड़ जॉब हम हर युवा को देंगे हर साल वो कहा गए पंद्रह लाख तो दूर की बात है जो जॉब थी वो भी हम नहीं दे पाए सर पंजाब पंजाब बहुत बड़ा हिस्सा डालता है देश की आजादी से पहले भी चाहे शहादतें हो चाहे फूड की जरूरत पड़ी हो और चाहे बॉर्डर के ऊपर शहादत देने की बात हो पंजाब बहुत बड़ा हिस्सा डालता है सर सर लेकिन पंजाब के साथ विचकरा हो रहा है पंजाब का कर्जा बहुत बढ़ चुका है पंजाब को कोई रिबेट नहीं दी कि दूसरे प्रांतों को तो हमें कोई पति नहीं है लेकिन जहां इलेक्शन होते हैं वहां सब कुछ चला जाता है जहां जो लोग लड़ते हैं मरते हैं बॉर्डर के ऊपर उनके ऊपर सरकार ध्यान नहीं देती पंजाब के ऊपर रिक्वेस्ट करता हूं कि लुधियाना तक क्योंकि बहुत कारोबार है लुधियाना तक हुआ था अटारी तक अमृतसर तक ले जाने की जरूरत है जो कि बहुत देर की डिमांड है वो पंजाब को मिलना चाहिए हमारे सांसद बिट्टू जी बैठे हुए हैं आप भी पट्टी मखू लिंक 2013 का जब डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे आप भी थे उस समय का अनाउंस हुआ है अब तक होंद में नहीं आया क्या रीजन है कोई समझ में नहीं आता ब्यास का जो अप्रूव्ड है अभी तक नहीं हुआ पट्टी मुकेरिया लिंक जो अप्रूव्ड है पट्टी मखू लिंक सॉरी ब्यास कादिया मुकेरिया तलवाड़ा लिंक 2021 से प्रूव है तो मेरा कहने का बात है टैक्स तो हम भी देते हैं लेकिन सहूलते हमें भी तो दे दो ना हम लोग भी चाहते हैं अपना हिस्सा तो ये ये जो तकलीफ है ये पूरे पंजाब की है सर पंजाब की इंडस्ट्री डे बाय डे कम होती जा रही है। हमारा अमृतसर में सबसे पहला जो सेल टैक्स शुरू हुआ तो अमृतसर में पहली इंडस्ट्री लगी थी हमारा पहला नंबर अमृतसर के एक इंडस्ट्री के पास है लेकिन साहब पूरा अमृतसर की इंडस्ट्री तबाह हो गई रीजन पहले टेररिज्म की वजह से उसके बाद हिमाचल को टैक्स हेमन बना दिया गया उसके बाद जम्मू कश्मीर को भी टैक्स हेमन बना दिया गया हमारी इंडस्ट्री सारी प्लान करके वहां चले गई सर अभी चार दिन पहले हमारे बहुत अच्छे मित्र हैं उन्होंने इंडस्ट्री कठुआ में लगा ली बोले वहां तीन रुपए यूनिट बीती है यहां आठ रुपए है तो कैसे इनके साथ हम लोग लड़ाई लड़ेंगे सारी इंडस्ट्री बद्दी और कठुआ में ट्रांसफर हो गई सर ऊपर से एक्सटोर्शन काल इतनी आ रही है तो भी लोग भाग रहे हैं ठीक है वो स्टेट का मसला है लेकिन सर स्टेट सुने ना तो लोग जाए कहां अभी बॉर्डर है बॉर्डर से अभी कितने जनाब करीब सर स्पीकर सर तेरह बम्ब अटैक हो चुके हैं अमृतसर के ऊपर तो उसको बंद किसने करना है सरकार ने करना है सर सरकार को इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए सर हमारे नेशनल हाईवे के प्रोजेक्ट रोके पूरे पंजाब के सरकार कमजोर है सेटअप नहीं करा रही किसानों को पूरा मुआवजा नहीं दे रहे वहां के ब्यूरोक्रेट और नेशनल हाईवे के ब्यूरोक्रेट रद मिलकर उनको वो इसके लिए जमीने नहीं देते वो कहा जाए सर सर उसके ऊपर हम क्वेर करें हमारे बड़े प्रोजेक्ट जो है वो पंजाब के रुके हुए सर सर फार्मर फार्मर जो देश की रीढ़ की हड्डी है सर पूरे देश में उसको न्याय नहीं, नहीं मिल रहा है स्वामीनाथन पोर्ट पे एमएसपी होनी चाहिए गारंटी करनी चाहिए सरकार को वो नहीं दे पा रहे उसका बच्चे सर उनको प्रॉपर एजुकेशन के लिए अच्छे स्कूल नहीं है क्योंकि रूरल एरिया में रहते हैं उसके साथ मजदूर भी उसी हालत में जा रहे हैं लेकिन सरकार के उसके ऊपर ध्यान नहीं है सर बॉर्डर एरिया के ऊपर स्कूलों की हालत देखिए जो इंडेक्स बताता है एजुकेशन का पूरे देश में दस लाख टीचर की शॉर्टेज है एक लाख स्कूल ऐसे हैं जिनके पास एक एक टीचर है तो सर मैं कहना चाहता हूं मैक्सिमम जो रूरल एरिया के हैं मैक्सिमम क्योंकि सर जितने भी डेवेलप मेट्रोपॉलिटन सिटी है उनके पास सब कुछ है लेकिन जो बॉर्डर के ऊपर है उनके ऊपर चेक कर टैक्स तो सबसे इकट्ठा करते हम लोग भी देते हैं सर लेकिन जब देने की बारी आती है तो हम लोग पीछे रह जाते हैं उसके ऊपर फाइनांस मिनिस्टर को ध्यान देना चाहिए सर फ्लड मैनेजमेंट एंड बॉर्डर एरिया प्रोग्राम सर अप, हमारी स्थिति भौगोलिक ऐसी है आपको भी समझ देंगे भौगोलिक स्थिति आती है सर जब बारिश होती है सारा पानी पंजाब में आ जाता है फ्लड गेट खुल जाते हैं लेकिन एक पैसा भी थोड़े बहुत पैसे दिए हैं लेकिन जितना हजारों करोड़ का नुकसान हुआ है वो भरपाई केंद्र गवर्नमेंट में नहीं की और स्टेट गवर्नमेंट ने भी नहीं की सर बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट फंड वो सारे रुके हुए सर सर बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट फंड तो देने चाहिए ये तो किसान की मजदूर की बात करते हैं तो रस्ते बनने किसान के मजदूर के वो भी नहीं दिए जाते तो बॉर्डर कोरिए को सरकार को हॉस्पिटल खासकर सर अमृतसर है मैं आप इशारा कर रहे हैं मैं कम कर देता हूं सर अमृतसर एक ऐसा सिटी है भौगोलिक तौर पर जो देश मैं तो भी सोले लेने। सर अमृत सर दोनों दोस्तों जी सर सर मेरी प्रधानमंत्री जी जो देखिए रोकोगे तो नहीं सर वेलकम करो सर पता क्या हाँ मैं मैं जवाब देता हूँ। आपस में आप मैं जवाब देता हूं आपस का जवाब मत दो इसका जवाब नहीं देंगे लेकिन सर मैं इनका वेलकम करता हूं प्रधानमंत्री जब एक बटन दबा के पूरे देश के खजाने में पैसे डाल सकते तो यहां से डाल दो हब देखिए सर, सर बनाने के लिए सरकार ने सरकार की जरूरत है सरकार के उसके ऊपर ध्यान दे एक्सप्रेस वे कंप्लीट होगा तो हमारे आई टी हब बन सकता हैं सर मेडिकल टूरिज्म अमृतसर के पास एक भी अच्छा हॉस्पिटल नहीं है यह भी इस चीज के गवाह होंगे सर पूरे सत, ब्यास दरिया के बाद माजे को कैटर करते हैं करीब एक करोड़ के ऊपर बात सर एक भी अच्छा हॉस्पिटल नहीं है एम्स भी बाहर बाहर है पीजीआई भी सर एम्स हमारे लिए अनाउंस था लेकिन मत... इन लोगों ने अकाली दल के साथ मिलकर बठिंडा गए जनाब हम फिर वहीं के वहीं है बॉर्डर पे लड़ाई हम लड़े बॉर्डर बंद है सर बॉर्डर खुलेगा तो हमारा विकास जी ट्वेंटी में बोला गया कि सिल्क रूट शुरू होगा तो सर बॉर्डर भी खोलिए ताकि अमृतसर के लोगों का विकास हो सके सर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बहुत बुरी हालत है बिट्टू जी मैं आपसे भी कहना चाहता हूं रेलवे स्टेशन पीयूष गोयल जी ने जहां उसमें खड़े होकर कहा था कि रेलवे स्टेशन नया बनाने जा रहे हैं अमृतसर का अभी तक उसका पता नहीं चल रहा उसके ऊपर ध्यान दीजिए सर सर मैं यही बेनती करूंगा कि वित्त मंत्री जी खासकर अमृतसर के और पंजाब के ऊपर फोकस करें जिसने पूरे देश का हमेशा ही साथ दिया है उसके ऊपर फोकस करें बहुत बहुत धन्यवाद सर